कैसा आप सभी लोग। आज की इस वीडियो में हम लोग खेलने वाला है एक मोबाइल इंडिया गेम में गाइस, जो कि शूटिंग का है। और गाइस अभी हम लोग इस गेम को चालू करते हैं गाइस। और इस गेम को मैं 2 दिन से खेल रहा हूँ, इसीलिए मेरा रैंक इतना बढ़िया है। सो गाइस अभी मेरा आइडिया ये वाला पर जो दिख रहा है आपको स्क्रीन के ऊपर, देख लो गाइस, देख लो। और गाइस बिना टाइम पास किए हुए चालू करते हैं। चालू करो भाई। एक स्किन मिल गया गाइस, हमने स्किन वाला इटालियन का मिला है। ये सब कुछ बहुत इम्पोर्टेंट है गाइस। और गाइस ये सारे के सारे ऐड है अपन पहले आते हैं। तो गाइस ये रहा अपना बंदा, जी हाँ गाइस ये रहा अपना सोल्जर। और गाइस अभी हम लोग कौन सा मैच खेले आज हम लोग 5 मैच खेलने वाले हैं इस गेम के। तो गाइस ये फर्स्ट मोबाइल इंडिया गेम है गाइस, जो कि गन शूटिंग का है। चलो यार, एंड्रॉयड फ़ोन का गेम है गाइस। चलो चाल करते हैं। सो गाइस स्टार्ट हो गया गाइस। दुश्मन का है, मुझे दुश्मन ढूंढ कर उसको मारना है गाइस। यार बहुत नॉइस कर रहा है यार, चलते हुए दुश्मन मारो गाइस, मारो। निकल गया महल का है अपना भाई। प्रो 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 है भाई, प्रो मैक्स गेमर है अपन यहाँ तक। प्रो मैक्स गेमर है, देखा गाइस ट्रिपल किल। और भाई झोपड़ी छोड़ दी गाइस क्या तो मैंने गाइस। ये अभी इसका ना गाइस मेरी मौत हो गई गाइस। अपने रैंक के ऊपर देखे तो अमन 144 किल्स कर चुके हैं, और ये लोग 31 किल्स कर चुके हैं अपने बंदे को। एक दो तो मारी गाइस। ज़्यादा हेल्थ मेडिकेट लेना पड़ेगा गाइस। इस गेम के अंदर यही मिलता है तुम्हारी। हाँ गाइस मुझे सबको निकालना पड़ेगा। निकल गया गाइस, निकल गया। रीलोड करो यार, जल्दी रीलोड करो। अरे यार कोई तो पकड़ो लेना पड़ेगा गाइस। ये रहा वो यार, बहुत सारे बंदे आ रहे हैं यार। इस गेम के अंदर भी ग्लू वॉल नहीं है यार, क्या है तो गाइस ये राइफल बड़ी अच्छी निकलो तुम्हारी भैंस गाइस। इसने अपनों को ही मार दिया, उनको ही मार दिया। तो गाइस इसके अंदर बड़ा नूब बैठ चुका है। ये सबसे ज़्यादा चीज़ तो और अब अपने का प्रोटेक्शन भी बहुत डाउन ऐसे ले लेते हैं यार। मत मारना, वो अभी रिस्पॉन है। तो भाई एक ये ले लेते हैं। इसका मैं कैसा मारूंगा ना। कोडिंग बंद हो गया।
फायर कर रही दे रहा है बस भाई टाइम चालू हो गया अब मुझे जल्दी से बंदा है टाइम बहुत कम हो गया सारे बॉम्ब्स में यहीं पर यूज करना है यार कितना ज़्यादा हंगामा हो गया यार बेटा देखा गाइस डबल किल 3 2 1 ओवर हो गया गाइस और अपनी टीम जीत गई गाइस मैच जीत गई गाइस अपनी टीम। सो गाइस अभी हम लोग नेक्स्ट मैच चालू करते हैं। सब देखा गाइस प्रो मैक्स भाई जीत गया आपका प्रो मैक्स गेमर। चलो नेक्स्ट राउंड लगाते हैं। अपन लेवल 6 में है गाइस लेवल 7 तक जाना है जल्दी। और भाई ये रहा यार और भाई 1 सेकंड और गाइस ये मेरा भाई कुछ भी बक रहा है यार अरे ये मेरा भाई भी है बहुत बकता है। और गाइस अभी हम लोग अपने लेवल की तरफ जाते हैं और तो बड़ा टाइम। सो गाइस अभी हम लोग अपने गन के अंदर जाते हैं। तो गाइस मेरे पास बहुत सारी कॉस्ट्यूम्स हैं ये है तो गाइस मुझे तो वो वाला ही पसंद है क्योंकि अपग्रेड है। और भाई अपन को अभी अपनी वेस्ट भी अपग्रेड करनी है 50 गोल्ड पर ही मिलेगा क्या यार 50 नहीं यार 5,000 गोल्ड और अपने पास 5,000 जो है अभी भी नहीं खरीदना ना ये कुछ भी हो रहा है मैं जीरो यार क्या करें यार कॉस्ट्यूम्स में यहाँ तक ये मिल जाती है बाद में ये बड़ा अच्छा लग रहा है बड़ा अच्छा लग रहा है लेकिन इतना भी अच्छा नहीं है अपन को ये रखूँगा बिल्कुल फ्लैट है। और ये क्या कॉस्ट्यूम्स हैं ये स्नेक वाला है स्नेक और ये कौन सा ये भी ओहो गाइस ये दोनों के दोनों वुल्फी है अपने की स्नेक और कपड़े इसमें डालते हैं। चलो यार हमने यूएसपी भी रेडी है यार ज़रा थोड़ा सा अपग्रेड कर देगा इसका अपग्रेड कितने में होगा एक चलो अपग्रेड हो गया गाइस अपना अप हो गया अप होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। चलो तब तक हम लोग चालू करते हैं एक मैच कौन सा खेले ये वाला और ये वाला लेवल 6 खेले यार क्या यार बस एक सेकंड भाई एक सेकंड ये क्या है अपग्रेडिंग लेवल 4000 चेक गाइस थोड़े पैसे में अपने को अपग्रेड कर लेते थे यार चलो यार एक मैच खेल लेते थोड़ा सा पैसा मिल जाएगा
यार अभी हम लोग ओके भाई और अभी चालू कर रहे हैं यार। ज़्यादा ओपी खेल रहा है तुम भी चालू कर दो। एक सेकंड भाई क्या ठीक है भाई। और भाई यार मेरा भाई ने यार बहुत सपोर्ट है खिड़की लगाने के लिए बोल रहे और कहा गए मुद्दे सारे मुद्दे यार अपने के सामने सारे के सारे मुद्दे क्योंकि अपन ओके ओके भाई ओके। और भाई मेरा भाई भी कह रहा है कि वो बाहर जा रहा है कोई अर्जेंट हो तो फोन करो कर दूँगा ना यार कोई इमरजेंसी नहीं है। अपन तो वीडियो गेम खेलेगा मस्त बैठ के। घर आज अपने मम्मी पापा आउट ऑफ स्टेशन है इसलिए मैं और मेरा भाई घर पे है अकेले है गाइस। और मम्मी पापा रात तक आ जाएंगे रात 12 बजे तक। और भाई कहाँ गए मुझे ओ भाई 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 अपने तो एक निकलो तुम्हारी अपनी ड्यूरेबिलिटी बहुत है गाइस अपने गन के अंदर लेकिन हमें खत्म नहीं करता इसलिए दूसरे की गन लेनी पड़ती है। कौन मार रहा है यार बहुत नाट हाय कॉन्टेक्ट चलो निकलो यार ये बड़ा अच्छा है चलो भाई निकलो अपन रीलोड कर लेते। चलो भाई रीलोड हो जाए ना इतना समझ यार ये भी ना ओ भाई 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 ये क्या ये तो ऑटोमेटिक कर दिया इनको। हेल्थ बड़ी यार ये पूरी बंदा है जिसको मैंने मारा था यार काफी हैक होता है बहुत पावरफुल सिस्टम है ये लेवल का लोगों को कुछ भी पता नहीं चल रहा है यार स्क्रीन पूरा का पूरा ब्लाइंड हो गया यार शिट ऐसा पूरा का पूरा चला गया। अपन का रैंक का भी फर्स्ट करते हैं क्योंकि आपको ये अपनी स्कोप है बेटा मेरे को कोई यूज नहीं करना मुझे को मारेगा ये बच्चा कितनी हिम्मत है इस बच्चे के अंदर लाल करना लाल यार क्या यार भाई कितने मारा ये बच्चे लोंडे क्या कोई भी हाथ करेगा अब इनका रैंक कोई भी डाउन नहीं कर सकता। 22 में 21 नंबर का मेरे को प्रो मैक्स ये मैं
अभी मैं करूँगा। देखा गाइस, अपन प्रो मैक्स गेमर इज रिटायर विन फर्स्ट अवार्ड अपन प्रो मैक्स गेमर के ही मिला है। देखा गाइस, प्रो मैक्स गेमर। तो गाइस प्रो मैक्स गेमर का जलवा आप लोगों ने देख लिया ना। अगली बार पंगा मत लेना वरना नंगा हो जाएगा कोई भी पंगा लेना। तो गाइस ये रहा, ये कौन सा गिफ्ट है? ये रोज रोज आता है। 2000 रुपया लक्की इंजेक्शन क्या करेंगे यार। थोड़ा थोड़ा बहुत और चाहिए। इसको ओपन कर लिया यार, ये हमेशा आ जाता है। चलो और 1 करोड़ रुपये कराएंगे यार। मेरे बैंक का कम अभी तक अपग्रेड का हो गया 3 गोल्ड। 3 गोल्ड नहीं देगा नहीं समझ होने दो। 3 देखिए अभी उनके पास 1 गोल्ड बढ़ गया। ये क्या है यार? हो गया गाइस अपना सेकंड ये बढ़िया फोल्डर 2 है और इसको अपग्रेड करने में भाई चलो तो गाइस अभी अपन के 3 मैच होते हैं और भाई ये 4वां है और अगला मैच से हम गेम को एंड कर देंगे वीडियो को। और गाइस चलो चालू करते हैं। गाइस मुझे तो बंदों की लोकेशन मिल गई। अभी तक किसी ने भी 0 किल वंडर ला दूंगा। वंडर आतंक बंदे इसे तो मारो ना, मेरे हाथों मारो यार। कहाँ गए यार सारे के सारे बंदे? भाग जा रहे हैं उनसे दूर। चल ना भवंडर ला दूंगा मैं। भवंडर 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 आ गया। भवंडर भवंडर ला दूंगा अभी तुम। भवंडर ला देगा तुम। भवंडर क्या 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 भवंडर ला दूंगा मैं। भवंडर समझ में नहीं आता है क्या? भवंडर ला दूंगा मैं। भवंडर खतरनाक भवंडर ला दूंगा मैं। चल ला दूंगा मैं। भवंडर ला दूंगा मैं। भवंडर सब लोग बोलते हैं कि भवंडर कब आएगा। सारा भाई भवंडर आएगा। जब मैं ऐसा भवंडर ला दूंगा कि दुनिया
कैन डन है, अपन को गन गेम दिखाती है। निकलो निकलो, यार मेरी पोजीशन आ जाएगी। फर्स्ट पोजीशन चल रही है, फर्स्ट पोजीशन ही चल रही है। चलो अपग्रेडेड वर्जन एक और बंदे ने डाल दिया। रिलोड करो, रिलोड करो। हैकिंग सिस्टम से हैकिंग कर दो। नकली है, नकली यार, कोई तो मार रहा है अपने पता नहीं। गाइस हंडर हार नहीं सकता है कभी भी, हंडर को कोई नहीं रोक सकता। अपन हारा अभिनव भाई भवंडर है। हैकिंग पावरफुल इंटरनेट से हैकिंग करेगा। तो गाइस फिर से अपना प्रो मैक्स गेमर ही जीत गया। मेरे 25 किल्स है और सब दूसरे नंबर पे 10 किल्स और तीसरे बंदे ने 9 किल्स और चौथे बंदे ने भी 9 किल्स किया। देखा गाइस स्कोर अपना लेवल बहुत कम है, लेकिन अपन शूटिंग में अच्छा है। गाइस एक और मैच खेलते हैं। चलो 4 मैच हो चुके हैं, 5वां खेलना है। मुझे लग रहा है कि मैच चेंज करते हैं ग्राउंड। अपन ये वाला चलो भाई, अपनी टीम में 0 नंबर से। गाइस आप लोग जो भी ये गेम खेलते हो ना यार, मेरी टीम में आ जाओ यार प्लीज़। गाइस प्रो मैक्स गेमर सर्च करो यार। ए बी ये क्या है यार, ये मैंने कभी नहीं खेला है आज तक। क्या ए क्या दिखता है? ए क्या है? ओहो ये तो फ्री फायर का मैच है, इन लोगों ने कॉपी कर दिया। कोई बात नहीं, ए अपना है, ये अपने ब्लू टीम ने कवर कर दिया, कवर कर दिया। सबसे ज़्यादा अपने यार कौन है? आ जाता है बंदे तो कोई काम नहीं है। तेरी तेरी कौन है? होंडा ला दूंगा। पंगा नहीं, एक फीलिंग ले लो। यार तुम लोग को कोई काम नहीं है क्या? पूरा कवर यार, अपन को एक ही तरफ जाना होगा। कम हो रहा है, कम हो रहा है, कम हो रहा है अपन को। नहीं नहीं सारे नहीं मरे। ब्लू टीम ब्लू टीम ब्लू टीम ए इन लोगों ने दे दिया ब्लू टीम यार, इन लोगों को कोई काम नहीं है क्या? ब्लू टीम हर
ऐसे ही फाड़ दूंगा यार। क्या यार, अपने बंदे का आगे एक बंदा है और इनके इतने सारे बंदे हैं। 20 सेकंड। चलो जल्दी आ जाओ, अरे आ जाओ, अरे आ जाओ। मैं रिलोड कर लेता हूँ। बी अपना हो गया है उनको। सारे बंदे अटेंशन दो, वो कहीं से भी आ सकते हैं। गोलियों की आवाज आ रही है। सारा हमला कर देना, कहीं से भी आ सकते हैं बंदे। हमला कर दो भाई, हमला कर दो। उनका अबे कहाँ जा रहे हो? सेफ्टी के लिए अबे तू तो रह दे, अभी हम मेरे से नहीं जाएंगे। यार ये अपना बंदा भी ना बंदा जो भी है डायरेक्ट हेड मार इतना कंप्लीट होने वाला है। यस गाइस, अपना टीम जीत गया और अपनी टीम का लीडर है अपुन। देखा गाइस, प्रो मैक्स गेमर ही सबसे ज़्यादा है। और गाइस अभी हम लोग कंप्लीट करते हैं। सो गाइस अभी समय हो चुका है। और एक सेकंड, अभी आप उनको लेवल 7 पर चले गए थे। चलो यार ऐड देखते हैं, ऐड देखते हैं। एक भी ऐड नहीं आया गेम प्ले में, एक दो तो आने ही चाहिए। ऐड के बगैर कैसे गेम प्ले करना है यार, जल्दी हो ना। ऐड जल्दी कंप्लीट हो जाएंगे तो आप डायरेक्ट लेवल 7 पर जाएंगे। क्या यार ये सब कुछ। ये क्या है? मुझे नहीं आ रहा। अपन लेवल यस गाइस, उन्होंने हमें लेवल 7 में भेज दिया है और एक लकी ड्रॉ भी दिया है। यस गाइस, हमें ये वाला सबको मिल गया। ये तो आप लोगों के सामने मैं करूँगा। ये ना और कौन सा था वो वाला चक्कू? ये नहीं, ये यस गाइस, वो ओपन हो गया। 900 गोल्ड देकर हम इसको खरीद सकते हैं, लेकिन हम भी नहीं क्योंकि अभी आप उनसे पैसा नहीं। लेवल 7 में चले गए। ये क्या? चलो गाइस, 12 कॉइन्स अपने पास। और
गाइस अभी वक्त है आउटरो का। तो किस आज की साल वीडियो में बस इतना ही। मिलता है आप सभी लोग से आगे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, गुड बाय, बाय बाय गाइस, बाय बाय गाइस।